अरे इधर पानी खत्म हो गया है, किसी ने बताया नहीं मेरे को। बोला था ना हमसे बिना पूछे कोई काम मत किया कर, अब बैठा रहे उसी में। पानी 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 पानी। बिल्ला जी मुझे पानी दे दीजिए, मेरा गांड सूख रहा है। कोई बहादुरी का काम तो किया नहीं जो तुझे पानी दूंगा। ये ले गांड पोंछ ले इससे और बाहर आ जा।